हरी तोती ने रेल की पटरी पर एक प्यारा सा घोंसला बनाया और फिर उसमें कई अंडे दिए और दिन बीते और अंडों से बच्चे बाहर आए। लेकिन सभी बच्चों में एक चूजा अलग था और वह डरपोक था। यह जगह खतरनाक थी क्योंकि हर वक्त ट्रेन गुजरती रहती थी। एक दिन हरी तोती दाना लेने जाती है, तभी एक ट्रेन आ गई। सभी रंग बिरंगे चूजे घोंसले में बैठे रहे, लेकिन पीला चूजा डर के मारे भागने लगा और ट्रेन गुजर गई। जब हरी तोती वापसी आती है तो सारे चूजे सारी बात बताते हैं। हरी तोती पीले चूजे को ढूंढने लगती है, लेकिन कोई नाम निशान नहीं होता है। फिर हरी तोती रोने लगती है, फिर किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।